हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे विंड्स, स्टॉर्म्स एंड साइक्लोन्स क्लास 7 का। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है वो है हमारा ओडिशा वॉज हिट बाय अ साइक्लोन विथ अ विंड स्पीड ऑफ 200 km/h ऑन 18 अक्टूबर 1999। मतलब क्या कि से ओडिशा जो है, ओडिशा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है। उड़ीसा इंडिया में है, ठीक है। उड़ीसा जो है इसको एक साइक्लोन ने हिट किया था, वो भी उसका विंड का स्पीड जो था वो था 200 किलोमीटर था और 18 अक्टूबर 1999 को हिट किया था। दिस साइक्लोन has smashed 45,000 houses making 7 lakh people homeless। जो साइक्लोन आया ना तो इसने 45,000 हाउसेस को उड़ा दिया, फिर 7 लाख पीपल को जो है बिना होमलेस मतलब कि बेघर कर दिया। ऑन 29 अक्टूबर the same year a second cyclone with a wind speed of 260 km/h hit Odisha again। मतलब से उसी ईयर में 29 अक्टूबर 1999 सेम ईयर में 1999 को 260 km/h के स्पीड से हवा आया साइक्लोन का और फिर दोबारा उड़ीसा को हिट किया। पिछले में कितना था? पिछले में था 200, इस बार में कितना है और इस बार में है 260। इस बार का स्पीड में फिर आगे इट वॉज accompanied by water waves about 9 मीटर। मतलब इस बार का जो आया ना तो फिर मतलब कि सी का जो वाटर वेव्स जो होता है ना वो 9 मीटर तक चला गया, इतना हाई हो गया है। थाउजेंड्स ऑफ पीपल मतलब कि बहुत एक 1000 लोग जो है मर गए, लॉस्ट डे लाइफ, क्योंकि अपने नहीं रहे, मर गए। फिर प्रॉपर्टी वर्थ करोड़ ऑफ रुपीज़ बाय डिस्ट्रॉय, मतलब कि जो है ना वहाँ पर ना बहुत का लॉस हो गया, करोड़ रुपए का। दिस साइक्लोन अफेक्टेड एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई। मतलब कि जो साइक्लोन आया था ना उसने एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई को पूरा अफेक्ट कर दिया, एग्रीकल्चर को भी। फिर ये देखिए नीचे एक फिगर गिवन है, हाँ ये इमेज जो है एक सैटेलाइट से लिया गया है, वो भी उड़ीसा के कोस्ट में। देखिए अगर ऐसा है कहीं पर भी होता है ना तो फिर एक डिपार्टमेंट है जो कि दिल्ली में है, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। कहीं भी साइक्लोन कुछ होता है तो फिर इस यही डिपार्टमेंट से उसका फोटो बताता है, हाँ यहाँ पे ये होने वाला। फिर देखिए बट व्हाट आर साइक्लोन, मतलब कि साइक्लोन क्या है, हाउ दे फॉर्म, वाई दे सो डिस्ट्रक्टिव। मतलब कि इस चैप्टर में हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे, साइक्लोन क्या है, कैसे बता। तो अब हम लोग कुछ एक्टिविटीज़ से इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। जी ये जो एक्टिविटीज़ है हम लोग का कुछ कॉन्सेप्ट जो है साइक्लोन का वो बताएगा। देखिए विंड क्या होता है, सबसे पहले विंड को समझ लीजिए। मतलब ये जो मूविंग एयर मतलब चलने वाली ये जो हवा है इसी को विंड कहते हैं। हाँ तो हमें क्या अभी एक पॉइंट पढ़ना है, एयर एक्साइटेशन। मतलब कि एयर जो है प्रेशर लेता है। तो फिर देखिए हम लोग ना नीचे में इसका एक्टिविटी गिवन है, हम लोग इसको करते हैं। Whenever any activity involves heating, be careful. It is advised that such activities are performed in the presence of elderly person from your family। मतलब ये जो हम लोग का एक्टिविटी जो हम लोग करेंगे ना तो फिर हीटिंग का वो बहुत केयरफुली आप लोग करना है। ये आप किसी से अपने घर के आदमी से एडवाइस ले लीजिए, किसी बड़े आदमी के प्रेजेंस में अपन कहीं आग लग जाए तो फिर वो लोग हेल्प करें, या फिर अपने टीचर के प्रेजेंस में एक्टिविटी कीजिए। चलिए एक्टिविटी पढ़ते हैं। हमें ना एक मतलब कि टीन का कैन लेना है, इधर नहीं फिगर आ रहा है। एक टीन का कैन लेना है और उसको उसके अंदर पानी बॉईल करना है। मतलब कि इसको वाटर को ना उसके अंदर हीट करना है, क्या करना है, हीट करना है, गर्म करना है। फिर ये देखिए वाटर को जब गर्म हो जाएगा तो फिर कुछ ही मिनट में वो हो जाएगा। फिर इसका जो वहाँ पर वो जो फ्लेम है उसको आप बंद कर दीजिए। फिर
उसको बहुत आराम तरह से उस गर्म कैन को उसको पकड़ो। फिर पुट दी कैन केयरफुली इन स्वैलो मेटेलिक वेसल और वॉश बेसिन, मतलब कि उसको एकदम आराम से कोई मेटेलिक बर्तन में रखें या फिर कोई वॉश बेसिन में जहाँ पर बर्तन से साफ किया जाता है वहाँ पर रखें। पोर फ्रेश वाटर ओवर द कैन, मतलब कि उसके ऊपर जो है ना एक फ्रेश वाटर उस कैन के ऊपर रख दीजिए। देखिए क्या होता है। हम लोग अगला पेज पे देखते हैं क्या हो रहा है। ये देखिए, ये हमने इसको गर्म कर दिया है, इसको ऊपर से ढक्कन लगा दिया। फिर उसका ये देखिए, इसके ऊपर हमने ये पूरा एकदम ठंडा पानी डाल दिया और ये गरम था और फिर उसका ये इसके ऊपर हम लोगों ने इसको ठंडा पानी डाल दिया है। ये देखिए, ये क्या हो गया, ये जो है पूरा सिकुड़ गया है एक टाइप से, ऐसे हो गया है। कैसे? क्योंकि इसके बीच में प्रेशर जो है अब लो हो गया है। इस साइड से भी प्रेशर आ रहा है, इस साइड से भी प्रेशर आ रहा है, इसी के कारण ऐसा हो रहा है। फिर देखिए, कैन यू गेस व्हाई द शेप ऑफ द कैन गेट डिस्टर्ब, मतलब कि आप गेस कर सकते हैं क्या किसी क्यों ये एक कैन का जो शेप है वो डिस्टर्ब हो गया। इफ़ यू कैन नॉट गेट अ टिन टेक अ प्लास्टिक सॉफ्ट, मतलब यहाँ पे इसके बदले अगर आपको टिन ना मिले तो फिर आप एक सॉफ्ट प्लास्टिक बोतल को भी ले सकते हैं। उसको एकदम गर्म पानी से रखें। फिर उसके बाद उस बोतल को जो है ना, मतलब कि ये देखिए, आप जो उसको गर्म कीजिएगा तो उसके ऊपर जो है ना ये कैप कवर डाल दीजिएगा ढक्कन। देखिए फिर है, हाँ, अब जैसे कि आप लोग मतलब कि पतंग उड़ाते हैं तो फिर वो जो है हवा आता है वो उसको आपको हेल्प करता है ताकि वो उड़े। इफ़ यू आर इन अ बोट इट इज़, लेकिन अगर आप बोट में है फिर आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा, जैसे कोई आपके पास हवा आ रहा है पहचानने में। ये सब वही है, डिस्कस का है। और